नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? एक फिर से हमारे डी चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं फिर आपके लिए अपने चैनल में एक नया वीडियो लेके आपके लिए आया हूँ। इस वीडियो में आप घर बैठे अपना टाइपिंग स्पीड चेक कर सकते हैं कि आपका कंप्यूटर में टाइपिंग स्पीड कितना है। बहुत से लोग कंप्यूटर में टाइप करते रहते हैं, उनको पता नहीं चलता है कि उनका एक्चुअल स्पीड कितना है। वो बहुत सारे सॉफ्टवेयर वगैरह इंस्टॉल करते हैं, उससे कंप्यूटर में का स्पेस वगैरह कम होने लगता है, कंप्यूटर थोड़ा स्लो काम करने लगता है। लेकिन मैं आज ऐसा प्लेटफॉर्म लेके आया हूँ जिसमें घर बैठे आप ऑनलाइन टाइपिंग कर सकते हैं। ऑनलाइन टाइपिंग कर सकते हैं। इसमें आपको पता चलेगा कि आपका टाइपिंग स्पीड कितना है। जब चाहिए ये ऑनलाइन ये वेबसाइट को खोलिए, अपना टाइपिंग चेक कीजिए, टाइप कीजिए आपका स्पीड कितना है, एक्यूरेसी कितना है, कितना वर्ड पर मिनट टाइप किया है। इससे आपका अगर आपका इस टाइपिंग स्पीड पता रहेगा आपको कि आप कितना स्पीड से टाइप करते हैं, तो कहीं भी इंटरव्यू वगैरह जॉब वगैरह में अच्छे से इंटरव्यू दे सकते हैं कि सिलेक्शन होने का ज़्यादा चांसेस बना हुआ रहेगा आपका। अगर आप कहीं जॉब के लिए ट्राई करते हैं, घर में डाटा एंट्री वगैरह का काम करते हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आज प्लेटफॉर्म लेके आए दोस्तों, प्लेटफॉर्म का नाम है लाइव चैट। इसका लिंक मैं आपको अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। जैसे आप इस प्लेटफॉर्म में आइएगा, लाइव चैट का प्लेटफॉर्म में आइएगा, इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। इस तरह का इसमें कुछ नहीं किया दोस्तों, आपको बस ये लिखना है टाइपिंग डैश स्पीड टेस्ट हैज़। ये कॉपी में कर दिया, ठीक है। इसको यहाँ पे पेस्ट कर दिया। इसको जैसे पेस्ट करूँगा कुछ इस तरह का खुल जाएगा, कुछ इस तरह का आपको खुल जाएगा। इस तरह का आपको देखने को मिलेगा टेस्ट योर टाइपिंग स्किल्स, इस तरह का आ जाएगा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा इस प्लेटफॉर्म के अंदर में, इस वेबसाइट के अंदर में, ठीक है। इसमें आपको 60 सेकंड का टाइमिंग सेट किया हुआ है। वर्ड पर मिनट कितना वर्ड आप पर मिनट टाइप कर लेते हैं। यहाँ 1 मिनट का टाइमिंग सेट किया हुआ है ना। इसमें एक्यूरेसी कितना है, ठीक है। पर मिनट का हिसाब कैरेक्टर कितना वर्ड आप टाइप किए पर वो टोटल दिखाता है। इसमें स्टार्ट करने के लिए आप कुछ नहीं करना, बस यहाँ पे जो टेबल लिखा हुआ है स्टार्ट टाइमिंग यहाँ दिखा रहा है आपको, यहाँ पे स्टार्ट टाइमिंग दिखा रहा है, ठीक है। यहाँ जैसे क्लिक करते हैं आप, यहाँ पे क्लिक करते हैं, लिखना चालू किया तो आपको यहाँ पे टाइपिंग शुरू करने लगे। यहाँ पे ये घटते जाएगा। आपको मैं लाइव दिखा दे रहा हूँ कैसे आप टाइपिंग स्पीड घर बैठे चेक कर सकते हैं ऑनलाइन, तो बिना किसी सॉफ्टवेयर का ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। तो चलिए बस शुरू करते हैं। टेल गेम सॉन्ग जस्ट प्रेजेंट कम लव बिल एंड ब्राउट कंट्री एंड एट हियर इज 9 हाउस TURN MS TCRE नंबर गोल नेवर हेल्ड टू नॉट मेड सम थिंग और नो एंड ऑफिस लव इन पेंट ये केयर प्रेस। देखिए दोस्तों, मेरा यहाँ पर किया 97% गुड जॉब मेरा रहा। 40 वर्ड पर मिनट मेरा टाइपिंग स्पीड है। मैं टोटल 195 वर्ड टाइप किया इसमें। इस तरह से आप दोस्तों इस लाइव चैट वेबसाइट के अंदर में जैसे आप आइएगा, इस तरह का आपको टाइप आप घर बैठे जो भी टाइपिंग करते हैं इंग्लिश का आपको पता चल जाएगा आपका टाइपिंग स्पीड कितना है। इस तरह से आप बिना कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किए अपना टाइपिंग चेक कर सकते हैं कभी भी इस वेबसाइट के अंदर आके। इसका लिंक मैं आपको अपना डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दूँगा, जिससे क्लिक कीजिएगा इसमें आप आ जाइएगा। आज के लिए इतना। वीडियो पसंद आएगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करना भूलिएगा मत। इस तरह की वीडियो बनाते रहते हैं। थैंक यू।